न्यूज़ नेटवर्क के उत्तराखंड बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। इस खास बुलेटिन में हम आपको खबरों के साथ साथ हर रोज एक उत्तराखंड की जानी मानी हस्ती के बारे में जानकारी देंगे। तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। राम मंदिर निर्माण को लेकर सहयोग निधि अभियान में जुटी भाजपा, सीएम त्रिवेंद्र ने की जनता से अपील। बर्ड फ्लू को लेकर अलर्ट हुआ उत्तराखंड पशुपालन विभाग, पोल्ट्री कारोबारियों के लिए राज्य मंत्री ने की बड़ी घोषणा। हरिद्वार महाकुंभ में श्रद्धालु लगा सकेंगे केवल 3 ही डुबकी, हर गतिविधियों पे रहेगी पुलिस की नजर। 18 अप्रैल को होगी 2021 नीट पीजी परीक्षा, खबर में देखें परीक्षा की पूरी जानकारी। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने फायर इंजीनियर्स के पदों पर निकाली भर्ती, 27 जनवरी तक करें ऑनलाइन आवेदन। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने प्रदेश की जनता से अयोध्या में भव्य राम मंदिर निर्माण में आर्थिक सहयोग देने का आह्वान किया है। उन्होंने एक वीडियो संदेश के जरिए भी अपनी बात कही है। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र ने अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए सहयोग राशि का चेक श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट और विश्व हिंदू परिषद के पदाधिकारियों को भेंट किया है। बता दें कि उत्तराखंड में विश्व हिंदू परिषद के साथ मिलकर प्रदेश भाजपा राम मंदिर के लिए सहयोग निधि अभियान में जुट गई है। दोस्तों, आप लोगों का प्यार हमें लगातार मिल रहा है। न्यूज़ टुडे नेटवर्क को इतना प्यार देने के बाद अब हम आप लोगों के लिए लेकर आए एक नया प्रोग्राम जिसका नाम है खुराफात पप्पू की। तो कौन है पप्पू, क्या है पप्पू की खुराफात, तो जानने के लिए आप देखते रहिए न्यूज़ टुडे नेटवर्क, हर कदम तरक्की की ओर। हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये स्पेशल प्रोग्राम काफ़ी पसंद आएगा। तो चलिए, जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें, जिससे पप्पू की खुराफात का कोई भी प्रोग्राम आप मिस ना कर सकें। खबर उत्तराखंड में पशुपालन विभाग के अलर्ट की। उत्तराखंड में पोल्ट्री सेक्टर से जुड़े लोगों के लिए पशुपालन राज्य मंत्री रेखा आर्य ने बड़ी घोषणा की है। साथ ही बढ़ते बर्ड फ्लू के मामले पर जरूरी दिशा निर्देश भी दिए हैं। राज्य मंत्री की माने तो बर्ड फ्लू के संक्रमण से पोल्ट्री सेक्टर पूरी तरह सुरक्षित है। उन्होंने पोल्ट्री फार्म संचालकों को केंद्र व राज्य सरकार द्वारा जारी गाइडलाइनों का पालन करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही सभी कारोबारियों को हरियाणा व हिमाचल प्रदेश से मुर्गियों और अंडों के आयात पर रोक की सख्त हिदायत भी दी है। उनकी माने तो बर्ड फ्लू के चलते पशुपालन विभाग अलर्ट पर है। ऐसे में किसी भी तरह की लापरवाही को गंभीरता से लेते हुए एक्शन लिया जाएगा। बर्ड फ्लू से बचाने के लिए करना चाहिए, इसको देखते हुए गोष्ठी का आयोजन हमारे विभाग के माध्यम से आज किया गया है, जिसमें हमारे पन्नगर से आए कई वैज्ञानिकों ने अब तक के हुए शोध और अब तक में बर्ड फ्लू के जो भी जानकारियां थी वो उनके मध्य जो है बांटी गई हैं। और बर्ड फ्लू किसी भी तरीके से बहुत पैनिक ना बन पाया हमारे फार्मर्स के लिए, वो भी एक संदेश जो है इस गोष्ठी के माध्यम से दिया गया है। खबर हरिद्वार में होने वाले महाकुंभ की। हरिद्वार कुंभ मेले में हर कोई श्रद्धालु गंगा स्नान कर पुण्य कमा सके, इसके लिए बेला पुलिस ने नई व्यवस्था की है। इस व्यवस्था के तहत हर की पैड़ी और आसपास के गंगा घाटों में स्नान करने वाले श्रद्धालु केवल 3 ही डुबकी लगा सकेंगे। इसके बाद यात्रियों को गंगा जी से बाहर आना होगा, ताकि हर की पैड़ी स्नान को आ रहे प्रत्येक यात्री स्नान कर सकें। वहीं 3 डुबकियों से ज्यादा लगाने वालों पर पुलिस फोकस करेगी। यह भीड़ पर नियंत्रण करने के लिहाज से किया जा रहा है। दोस्तों, न्यूज़ टुडे नेटवर्क आपको हमेशा अपडेट करता रहता है, इसीलिए आप वीडियो को देखने के साथ एक लाइक ज़रूर कर दें, जिससे हम आपको आपकी तरक्की से जुड़ी हर एक जानकारी आप तक पहुंचाते रहें। खबर नीट पीजी परीक्षा की तारीख की। नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन (NBE) ने मेडिकल के पीजी कोर्सेज में एडमिशन के लिए प्रवेश परीक्षा नीट पीजी 2021 की तारीख की घोषणा कर दी है। NBE के मुताबिक परीक्षा का आयोजन 18 अप्रैल 2021 को किया जाएगा। यह परीक्षा कंप्यूटर मोड पर ली जाएगी, जिसमें कुल 300 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मेडिकल के पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए अभ्यर्थियों का 30 जून 2021 तक मेडिकल यूजी इंटर्नशिप पूरा करना जरूरी है। परीक्षा में प्री क्लिनिकल, क्लिनिकल, पैरा क्लिनिकल विषयों के साथ साथ MBBS पाठ्यक्रम से ही सवाल पूछे जाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप आपकी स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। खबर SBI में भर्ती की। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने फायर इंजीनियर्स के 16 पदों पर भर्ती निकाली है। इसके लिए आवेदक का नेशनल फायर सर्विस कॉलेज से BE या UGC AICTE से मान्यता प्राप्त संस्था से BTech होना अनिवार्य है। इस नौकरी में बिना लिखित परीक्षा और केवल इंटरव्यू के आधार पर शॉर्टलिस्ट उम्मीदवारों का सिलेक्शन किया जाएगा। आवेदन की अंतिम तिथि 27 जनवरी रखी गई है, जबकि आवेदक की आयु अधिकतम 40 वर्ष होनी चाहिए। वेतनमान 23,000 से 42,000 प्रतिमाह रहेगा। अभी आवेदन के लिए आप आपकी स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए आवेदन लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। आवेदन के लिए जनरल, EWC और OBC उम्मीदवारों को 750, जबकि SC, ST व दिव्यांगों को कोई आवेदन शुल्क जमा नहीं करना होगा। उत्तराखंडी शख्सियत में आज हम आपको बताने जा रहे हैं आशा नेगी के बारे में। आशा नेगी एक भारतीय टेलीविजन अभिनेत्री हैं। वह GTV के लोकप्रिय नाटक पवित्र रिश्ता में पूर्वी देशमुख की भूमिका निभाने और 2014 में स्टार प्लस के भारतीय डांस रियलिटी शो नच बलिए जीतने के लिए चर्चित हैं।
आशा नेगी का जन्म 23 अगस्त 1989 को उत्तराखंड के देहरादून में हुआ। अपनी शिक्षा उन्होंने देहरादून से ही पूरी की। आशा 2009 में मिस उत्तराखंड भी रह चुकी हैं, जिसके बाद उन्होंने मॉडल के रूप में अपने करियर की शुरुआत की। वह कंपनियों के लिए विभिन्न विज्ञापनों में दिखाई दी और कई फोटो शूट भी किए। बाद में उन्होंने 2010 में अपने पहले टीवी शो के लिए स्टार प्लस के लोकप्रिय शो सपनों से भरे नैना में मधुरा की भूमिका निभाई। 2011 में नेगी बालाजी टेलीफिल्म्स की सीरीज बड़े अच्छे लगते हैं में दिखाई दी। वहीं 2015 में उन्होंने प्रसिद्ध नाटक कुमकुम भाग्य में भी एक भूमिका निभाई। दोस्तों, हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप इसको YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए और हमारे पेज को फॉलो करें। नमस्कार।